अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं शुएब और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टेक हब। इस वीडियो में बात करेंगे एक ऐसे ऐप की जिससे हम इजीली रिंगटोन्स और वॉलपेपर डाउनलोड कर सकते हैं। ये आजकल के दौर का एक लेटेस्ट ऐप है जिसे हर कोई इस्तेमाल करना चाहता है, लेकिन किसी किसी को इस ऐप के बारे में आइडिया नहीं होता। तो उन दोस्तों के लिए मैं आज इस ऐप के बारे तो उन दोस्तों के लिए मैं आज इस ऐप पे वीडियो बनाने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं बगैर किसी वेस्टिंग टाइम के। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और नीचे दिए हुए बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी ऐसे आने वाली मजेदार वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। तो दोस्तों, इस ऐप का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा जिससे आप इजीली वीडियो डाउनलोड कर सकते हैं। मैं इस ऐप को ओपन कर लेता हूँ। इसका इंटरफेस कुछ ऐसा होगा, इस तरह का इंटरफेस होगा। तो मैं इसे हटा देता हूँ। तो यहाँ पर हमें होम पे वॉलपेपर ही शो होंगे। मैं वॉलपेपर आपको एग्जाम्पल के तौर पे सेट करके दिखा देता हूँ। क्लिक करते हैं वहाँ पर और यहाँ पर हम सेट पे क्लिक करेंगे। हमसे पूछे डन, तो हम डन पे क्लिक करेंगे। डन पे क्लिक करने के बाद डाउनलोड सेट होम एंड लॉन्ग स्क्रीन मैं आपको अब दिखा देता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों, मेरा ये सेट हो गया है। तो चलिए मैं आपको रिंगटोन डाउनलोड करना सिखा देता हूँ। रिंगटोन की तरफ हम चलते हैं। कैटेगरीज में जाएंगे तो यहाँ पर हमें बहुत सारे ऑप्शन मिल रहे होते हैं, जोकर्स की, पबजी की, ब्लैक, आईफोन। हमें इसमें रिंगटोन भी मिलनी होती है और वॉलपेपर्स भी। तो हम एग्जाम्पल के तौर पे पबजी क्लिक करते हैं। पबजी पे हमें पबजी के वॉलपेपर्स मिल जाएंगे जो कि बहुत लेटेस्ट गेम है। पबजी की हम रिंगटोन से क्लिक कर लेते हैं। मैं आपको प्ले करके भी दिखा देता हूँ एक। कौन सी करूँ? मैं प्ले कर रहा हूँ। देख सकते हैं आप इजीली अपने रिंगटोन्स को सेट कर सकते हैं, किसी को शेयर भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, इससे बहुत सारी कैटेगरीज आप अपनी मर्जी से चूज कर सकते हैं। आईफोन्स की है, आपको जोकर की दिखा देता हूँ। जोकर्स के वॉलपेपर्स आ रहे हैं मेरे पास। अब इसकी रिंगटोन देख लेते हैं। क्लिक करता हूँ मैं। देख सकते हो सारी रिंगटोन्स हैं। तो दोस्तों, बस आज की वीडियो में इतना ही। तो मिलेंगे ऐसी नेक्स्ट वीडियो में ऐसी मजेदार ट्रिक्स के साथ। अल्लाह हाफिज।